अगर आप एक यूट्यूबर हो और आप अपने यूट्यूब वीडियो में साउंड इफेक्ट एंड म्यूजिक ऐड करना चाहते हो, आप अपने यूट्यूब वीडियो में म्यूजिक को लगाना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए। मेरा नाम है किशोर और आज इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह आप ये सभी साउंड इफेक्ट एंड म्यूजिक को डाउनलोड कर सकते हो। सबसे बड़ी बात, अगर आप अपने यूट्यूब वीडियो में साउंड इफेक्ट या म्यूजिक लगाते हो तो कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आप मेरे फ़ोन के स्क्रीन पे आ गए हो। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने फ़ोन में। देन आपको डेस्कटॉप सेट कर लेना है। डेस्कटॉप कैसे सेट करेंगे, ऊपर आपको 3 डॉट्स शो करेगा, देन उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन सामने आएगा डेस्कटॉप सेट का, इसे आपको टिक कर लेना है। आप देख सकते हो ये टिक हो गया, यानी डेस्कटॉप सेट हो गया। सो अब आपको क्रोम ब्राउज़र में सर्च करना है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। देन आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। आप फर्स्ट ऑप्शन देखोगे यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी, देन इस पर क्लिक कर देना है आपको। नेट थोड़ा स्लो चल रहा है बट चल रहा है। हाँ, एक बात और, आप जब भी ये ओपन करें तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र में आपका यूट्यूब चैनल लॉगिन होने चाहिए। सर्च होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। देन आपको बहुत सारे म्यूज़िक दिखाई देंगे। आपको क्या करना है, आपको थोड़ा जूम कर लेना है। देन आपको साइड में एक ऑप्शन है ऑडियो लाइब्रेरी क्लासिक, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने 2 ऑप्शन आएगा, एक फ्री म्यूज़िक का, सेकंड साउंड इफ़ेक्ट का। सो आप देख सकते हो ये सब फ्री म्यूज़िक है। मैं एक प्ले करके देख लेता हूँ। मैं सेकंड प्ले कर लेता हूँ। आप जिस म्यूज़िक को भी डाउनलोड करना चाहते हैं, आप सामने जाएंगे, ठीक साइड में आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, उसके ठीक सामने डाउनलोड का, आप उस पर जाके क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं देख लेता हूँ थोड़ा साउंड इफ़ेक्ट्स। तो साउंड इफ़ेक्ट्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सर्च का ऑप्शन आएगा, जिसमें आप साउंड इफ़ेक्ट्स सर्च करके ढूंढ सकते हो। और इधर सामने देख रहे हो आप 17 सेकंड के, 20 सेकंड के साउंड इफ़ेक्ट हैं। प्ले करके देख लेते हैं एक दो। सेकंड नीचे इस तरह के कई साउंड इफ़ेक्ट्स हैं छोटे छोटे। अगर आपको कोई म्यूज़िक सर्च करना है तो आप सर्च कर सकते हो, जैसे कि मैं एनिमल्स म्यूज़िक साउंड इफ़ेक्ट्स देख लेता हूँ। आपको साइड में सर्च कर लेना है। आप देख सकते हो एनिमल्स के कई सारे म्यूजिक साउंड इफ़ेक्ट्स आ गए हैं। मैं एक प्ले करके देख लेता हूँ। सेकंड नेक्स्ट तो
जिस म्यूज़िक को भी आप डाउनलोड करना चाहते हो, ठीक उसके सामने देखोगे तो डाउनलोड का ऑप्शन सामने दिखाई देगा। ठीक है, तो मैं एक म्यूज़िक डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं ये डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो क्या करना है उसके लिए, आप ठीक इसके सामने जाना है, जो डाउनलोड का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देन ओके, ये डाउनलोड हो रहा है। आप देख सकते हो डाउनलोड सक्सेसफुली, ये डाउनलोड हो गया है। तो इस तरह आप फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो और आप अपने यूट्यूब वीडियो में ऐड कर सकते हो, आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। हाँ, एक बात और, जो आप वीडियो के बीच में साउंड इफेक्ट सुन रहे थे वो रियल साउंड इफेक्ट है, क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग में एक पार्क में बना रहा हूँ। सो मेरे आसपास बहुत से बर्ड्स हैं, पंछी हैं। सो ये रियल साउंड इफेक्ट हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।